জোহার কে, জোহার কে? আচ্ছা আচ্ছা, আবু সাথে নিতো মিসেস মধুস্মিতা সরেন মেনে। ফার্স্ট অফ অল ম্যাম, আ ভেরি গুড ইভিনিং অ্যান্ড ভেরি গুড ইভিনিং টু ইউ টু। থ্যাংক ইউ, অ্যান্ড থ্যাংক ইউ ফর টেকিং আউট দিস ওয়ান্ডারফুল টাইম ফর আস অ্যান্ড কামিং টু দিস লাইফ অ্যান্ড গিভিং আস ইউর দিস স্পেশাল মোমেন্ট। আই এম ভেরি গ্ল্যাড দ্যাট ইউ হ্যাভ কাম টু আর লাইফ। Thank সো you হাউ so আর ইউ much ম্যাম? that you have invited. I am fine. What's about you? How you are doing today? Yeah, all fine ma'am, all fine. That's good to hear. So how pandemic is going on your side? Same like before, like lockdown is not there now, but Okay, same here. people are not Lockdown is taking also not here. Yeah, people are the not people taking it seriously. People are not taking it because seriously. and now in Kolkata we have lots of pandals and all, so like police, they have provided officers like police and civil polices and all, but there are lots of traffic jams and people are not wearing masks and getting inside the pandals. They have to pay their, like they Okay. are having to pay their fine and all. That's all going Okay. on. How about your Same side, here like is going on. Same here is going on, but here we have not made any kind of pandals. Just normal, we are celebrating puja. There is no rush. Just normal. But here people are also not maintaining social distance and like they were not wearing masks, wearing all these things. yeah ma'am, It's looking like normal. Nothing has happened in this. Like lockdown was before sometime, people were so much worried about that corona vagera COVID-19, but right now they are totally not maintaining social distance. They are not using any kind of precautions like mask vagera, all these things. So yeah let's that's see when our vaccine is coming. yeah ma'am, we have Deeparani Soren, Mrs. Deeparani Soren, and she's wishing you good evening. A very good evening to you. Yeah. Slowly the viewers are coming. Okay. Ma'am, how is your family and everyone in your house? Everybody are fine. They all used to stay with me. I used to stay with my in-laws. আর নরে যত হল বেসগে কো মিনা কোয়াকো আর নরে ইং আয়ো বাবা ইং আয়ো বাবা মানে শাশ শ্বশুর বাড়িয়া সিস্টার ইন ল আর হাজবেন্ড হো তুলি মিনা লিঙা আর যত সাঁওতে রেলে তাহেন কানা তাহেন কানা লে নরে তো মানে যত আগে মজ থেকে মানে আপনি যত তারপরে হল পুরো বিন্দাস ফুল লাইফ এনজয়িং প্যান্ডামিক রে না যো সিচুয়েশন ওনা তো ওড়া ভিতরে রে তাহে কাতে মিটাং যতলে হিড়িং আছে কি নঙ্কা সিচুয়েশন হেজ কানা যত ওড়া ভিতরে রে মজ মাস্তি ফুল টাইম ফ্যামিলি সালা ওনা তো মিটাং আড়ি রসকা গেলি বুঝোয় এ মানে নোয়া লকডাউন রে না মিটি জিনিস কে ভাগি না যে মারাং তো ফ্যামিলি টাইম যত অর্থেন বাং থাকে না লকডাউন পরে এক্স্যাক্টলি যত না। এক্স্যাক্টলি ফ্যামিলি টাইম তো মানে অফিস খাতির তে পুরা বিজি রেকো তাহে না ফ্যামিলি রে টাইম পাকো এম তারা বিকজ সামহাও লকডাউন খাতির তে ফ্যামিলি রে না মিনিং চের ফ্যামিলি মানে চের ম্যাক্সিমাম হর কো ঠিক কি আকো পালে এক্স্যাক্টলি মানে যত জিনিস রে না মিটাং নেগেটিভ সাইড মে না আ পজিটিভ সাইড মে না আ দো নোয়া করোনা রে নোয়া লকডাউন রে মিটাং পজিটিভ সাইড নোয়া হই না যে কি ফ্যামিলি টাইম হয় ওনাগে হরে মিস মিস সুপ্রীতি টুডু বেসরা বিন গুড ইভিনিং বিশে বিনয়। গুড ইভিনিং প্রীতি, হাউ আর ইউ? তো ম্যাম আবিন যখন বাহারে ফার্স্ট টাইম হেজেন আবিন, তখন আবিন চিকাতে ম্যানেজ লে আবিন বাহারে লাইক অডিশন এম খাতির ফার্স্ট রে চিকাতে বিন ম্যানেজ লিয়া? অ্যাকচুয়ালি যাহা তিন যো বাহা ম্যাগাজিন রে না অডিশন রে অ্যাডভার্টাইজমেন্ট নিয়েল কে ইং ফেসবুক রে উনছো হো মেরিটিং তাহে কানা উনছো অডিগান মেরিট কুড়ি কো হো হেড লেনা কো বাকি ম্যানেজ তো হই না নোয়া জিনিস যে কি ফ্যামিলি সাপোর্ট
इंगा फैमिली सपोर्ट अड़े ताहे करना जहाँ की जो तो जिनिस रे को सपोर्ट की तिंगा को आर बहु कुड़ी हिसाब ते इंगा जहाँ तीन रिस्पॉन्सिबिलिटीज ताहे करना ओना तुलो साथे इंगा जहाँ तीन ड्रीम ताहे करना ओना ड्रीम होइंग पूरन किया प्लस फैमिली सपोर्ट होइंग नाम किया प्लस इंगा रिस्पॉन्सिबिलिटीज होइंग कराओ की तो ना मैनेज तो हुई ना फर्स्ट ऑफ ऑल की फैमिली सपोर्ट खातिर ते जो तो जिनिस अड़े बेस्ट हुई करना नितो धबी हो आर माड़ा को नौका के हुई मा इंगा तो मेन स्ट्रेंथ हुई करना फैमिली सपोर्ट ना और ये नुआ फैशन लाइन रे फर्स्ट जो तो कौन फर्स्ट होगा कौन बिन बड़े किया आदोड़ा नुआ फैशन लाइन अबू जे नुआ ट्राइबल ब्यूटी रेना फैशन लाइन बना दो ओना पुइलू दो ओका कौन बिन बड़े नाम दे फर्स्ट तो नुआ आहला टुडू खन के लिंग बड़ाई किया जे की नुआ फैशन लाइन पाहा मैगजीन माने ऑब्वियसली आहला टुडू आर तापरे इन एक्चुअली चे चे माने बिफोर मैरिज मैरिज माणांग रे इंया तो नुआ संताल कम्युनिटी रे उन टच रे बैंक ता है कना सोशल नेटवर्क बैंक यूज ता है इंया फैमिली रे कटी रेस्ट्रिक्शन ता है कना इ बाबा कटी माने जे की फैमिली करियर लगी एजुकेशन हायर एजुकेशन लगी उनी कटी बिस्ती माने फोकस ओचो लगी मेहनत ता है आ तो इहो एक्चुअली सोशल नेटवर्क जो यूज मैरिज पोरे गिंग यूज है का इंगा हस्बैंड टू सपोर्ट करते रहता मेन दर अभी आ तो नुआ को उन बिस्ते बहुत बड़ा रहता है आल ओका बरसो हिलो खोन मनी ट्रायल इंग बाहा मैगजीन 2018 रे और ना बरसो हिलो खोन बाहा मैगजीन विषय रिंग बड़ा किया और बाहा मैगजीन विषय रे बड़ा है मतलब आहला टूटू बस इना गिंग बड़ा रहता है आर ओना विसरे तो आर तो उनका तो बिस्ती नॉलेज जो बाय ता है कना उना मने जाती जो पार्टिसिपेट लई आर जो तो बेस के बाहर मैगजीन रे ना तो उना मेन ए होई ना कि चलो मिटंग फैशन शो हिजु कना संताल कम्युनिटी रे ना आर ता परे दुई रे होई ना बिना बेटा इच्छा ता है कना फैशन शो रे पार्ट इदि लगी तपरे नुआ जहाँ तीन चो नेल के एडवर्टाइजमेंट इया फैमिली मेंबर टेन इन हस्बैंड टेन मेन पोरे इट डिडन्ट टेक मच टाइम टू कन्विंस देम माने दिस ते टाइम बाय दिली दिंगा जे कि हां कन्विंस सोचिंग नोरे पार्टी दिंग पूरा हैप्पीली ते जस्ट दे हैव जस्ट कन्विंस हां इदिबिन एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम मतलब इन तो बिंग बड़ा थे उका संतार सेरिंग तो बेसो गो आर डांस लगे एनएच लगे चचे लगे तो उन जो इन आयो बाबा माने सास ससुर हेल्प कितिंगा को सेरिंग बचाओ कते मातिंगा को और ओना सेरिंग रे परफॉर्म किए और फाइनली जहाँ तीन जो सिलेक्शन है ना अड़े रस के माने इन खान रस को उनकी ना रस को के किन के इन जे की जाओ दे आर वेरी हैप्पी कि माने मिटा मिटा होल को मिना को जे के मैरिज करे तो चली गिन हुआ को लाइन हुआ उनको साइड रन हुआ को तो बायता है करना अड़े सपोर्टिव था है करना अड़े रस का वे को ता है करना दस अच्छा दिलिंग बुझो क्या मैम अबो नोरे मिस्टर संजीत मुर्मू अभी कुलीग बिनाय हाउ आर यू আর কাটে কাটে লাউডার ধরা বিন মেন তার আবই না জুম দাক কেন হ্যাঁ মিস্টার সঞ্জিত মুর্মু আবিন ওকে কুলি বিনায় যে হ্যাঁ আবিন চেলকা মেনা বিনা সঞ্জীব দাদা আলিং তো অডি বেস্ট রেগে মেনা আলিং হ্যাঁ বিন চেলেকা মেনা বিনা ওকা খন বিন মেনে তাহে না রিপ্লাই তে দো দেরি আছে ছো গুড আবিন গুড ইভিনিং হো বিশে বিনায় গুড ইভিনিং টু ইউ টু ম্যাম নটে মিস্টার বীরেন্দ্র মুর্মু মেনায়া ওকে উনি অভিনয় করি বিনা যে ম্যাম ক্যান ইউ শেয়ার ইয়োর অ্যামেজিং এক্সপিরিয়েন্স ইন বাহা ম্যাগাজিন ইয়া শিওর obviously I will like to share my experience. It was a wonderful experience, I will say. There were too much supportive groomer like Sumangal Nag and जहाँ तीना मतलब जो भी थे हमारे बाहा मैगजीन के टाइम जितने भी थे जैसे कि डोमन ही वॉज वेरी मच सपोर्टिव. मतलब अगर कुछ हम लोग को जरूरत होता था तो वो सारा का सारा प्रोवाइड करते थे और बिंग ए मैरिड लेडी एवरीबडी यूज टू अप्रिशिएट मी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. हर कोई बहुत अच्छा था मतलब मेरे साथ कि मैं बहुत खुश थी उस वक्त
और हमारे जो ग्रूमर थे सुमंगल नाग, वो भी बहुत अच्छे थे, हम लोग के ग्रूमिंग के टाइम वही थे, तो मुझे बहुत अच्छा लगा और सब कुछ बहुत अच्छा था कि मैं तो बहुत एंजॉय कर रही थी कि मतलब वहां मैगजीन ग्रैंड फिनाले तक पहुंची और वहां पे जो भी मेरे साथ हुआ बहुत अच्छा ही था, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। अच्छा एंड एक बाहर मैगजीन के जरिए मुझे बहुत लोग पहचानने लगे, तो स्पेशली आई वुड लाइक टू थैंक्स टू द टीम ऑफ बाहर मैगजीन एंड स्पेशली टू डूमन टूडू। थैंक यू मैम, यू आर मोस्ट थैंक वेलकम। यू मैम फॉर योर दिस ब्यूटीफुल आंसर। एंड मिस्टर बीरेंद्र मुर्मू, आई होप आपको आपका सभी सही जवाब मिल गए होंगे। और फिर मैम यहाँ पे मिस अलिशा हेम्ब्रोम आपको गुड इवनिंग विश कर रहे हैं। गुड इवनिंग अलीशा, ए वेरी गुड इवनिंग टू यू अलीशा, हाउ आर यू? ओके मैम, ये जो फर्स्ट टाइम जो कौन अभी ना ये ध्यान रहे लेना चाहिए अभी नोडे पार्टिसिपेटे भी, तो उन समय अभी ना फैशन लाइन विषय ते चित चित थॉट्स है लेते भी ना, मतलब अभी ना एक्सपेक्टेशन चित को था करना। एक्सपेक्टेशन मेन खान तो एक्सपेक्टेशन में जो तो होड़ा अड़ी बिस्ती बिस्ती था है ना, लेकिन चला इन मैंने जहां तक कहते विनर का थिंग हिजुआ जो तो होड़ा नो एक्सपेक्टेशन द ताहन गया। बाकी फैशन लाइन रे ना जहां तिना इन बड़ाई के इनके सेल्फ कॉन्फिडेंट ताहन दरकार, अपन जहां तिना बिन बड़ाया ओना तो पूरा अड़ी बेस्ट रिप्रेजेंट ताहन दरकार। ओना मने तो बांग जे कि पछे मने हुडिंग हुडिंग दतो हरक खान बखान हुडिंग दतो हरक खान तो बेस ये आ मने जहां तिना नॉर्मल अभी ना कंफर्ट जोन येल करते अभी जहाँ तीना इम्प्रेस दाड़े अभी ओना हुई ना इंगा हिसाब रे फैशन शो आर अड़े बेस के ताहे ना फैशन शो इंगा तो अड़े मिटंग इच्छा ताहे करना ओना मिटंग ड्रीम थिंग फुलफिल करना इंगा अड़े रस कर भी इंगा नॉर खतिर तो तो मैम जोखोन अभी डिसाइड किया बिन जे अभी नो फैशन लाइन रे बिन हजुआ, तो अभिन तो ऑलरेडी मैरिड था कना बिन उन समय, तो उन समय अभिन चिकते उड़ा रिन हॉर बिन कन्विंस लाइक हुआ। और अरे कन्विंस लगे बिस्ते टाइम बाय हतावले जे कि फैमिली में फुल सपोर्ट न, न, को एम ला को और ना साउंड ते हस्बैंड हो फुल सपोर्ट उन्हीं माँ जो तो टाइम इंग से लगे ताहे करना किन और जे उनका कन्विंस लगे बिस्ते टाइम बाय हतावले ना अड़ी बेस के इंग पाठा फैमिली मेंबर हो। बाकी इंग बाबा निजो बाबा जो इंग पेरेंट्स जो उनकिन तो चल इन तो इकलौती ताहे के ना आई वाज द ओनली डॉटर ऑफ देम सो दे डोंट यूज टू अलाउ मी बिकॉज मेरे पापा रेलवे एम्प्लॉय थे जो कि उनको टाइम नहीं होता था कि यहाँ लेके जाएंगे वहां लेके जाएंगे, लेकिन मेरा ड्रीम था तो मेरे पापा का यही बोलना था कि जो भी करना शादी के बाद करना शादी के बाद करना। एंड सीरियसली ड्रीम कम्स ट्रू दैट आफ्टर गेटिंग मैरिड वो सब सारा सपना मेरा सच हो रहा है, जो भी मैं चाहती हूँ जो भी मेरा इंटरेस्ट है वो सारा का सारा मेरा हो ही रहा है ओनली बिकॉज ऑफ माई लॉस सपोर्ट एंड माई हस्बैंड सपोर्ट। Then ma'am, I should say, I don't know, this is a compliment or something. Like you have got a very wonderful family, beautiful and happy family. I have really got a beautiful and very supportive family. They used to support me in each and every case whenever I need their help. Yeah. Because nitar abo noa caste re, like abo noa culture re, jokhon mitik kuri gite chhoy ke ay uni ora hor khon mane ora pashta khon না ফ্যাশন লাইন করে পার্টিসিপেট করে খুব কে কো বারো নেই আর কি, তো আবিন আড়িগে বিন লাকি গিয়া যে আবিন ওখান ফ্যামিলি বিন নাম কাকো। ইঙা ওনা চোটে মিটং কথা মেন রেনা মেনা যে কি যত লাইন রে ক্যারিয়ার মেনা ওনা মানে তো বাঙা কি ইঞ্জিনিয়ার রে ক্যারিয়ার মেনা ডক্টর বেনা খান ক্যারিয়ার বেনা যত লাইন রে ক্যারিয়ার বেনা যদি আপিন ওনা লাইন রে রেসপেক্ট আপিন যে অটোমেটিক আপিন মিটং রেসপেক্ট ইন ফিউচার রে বিন নামা সাকসেসফুল বেনা পরে তো। আর বহুকুলি হিসাব তে তো ওনকা তো বাঙা যে বহুকুলি এনা মানে মানে যাহা তিনা মিটং আশা তাহে কানা ইন্টারেস্ট তাহে কানা ওডে তো দ হুয়ুয়া যে কি বাপলা পরে তো কুলি চেত হো বাই চিকা দাঁড়া
বাপলা পরেছে বাপলা মাড়াং রেছে যদি কুড়ি রেনা চে ইন্টারেস্ট মেনা উনি তো করা কাতে গে তাহেনা আজা রেসপন্সিবল হো হাতাও দাঁড়ায় প্লাস আজা ইন্টারেস্ট হো হাতাও দাঁড়ায় আজা যাহা তিনা প্রেশার মেনা যত করাও দাঁড়ায় ওনা তো চেদ হো বাঙা যে কি বাপলা পরে খান তো কুড়ি তো চেদ হো বাকো করাও দাঁড়ায় ইংয়া মেন রেনা মতলব হই না ইংহো নিজে বাপলা কুড়ি গে নাই আর যাহা তিনা মানে সাকসেস আক নাই যত বাপলা পরে গে যত সাকসেস ইং নাম আকা তো ওনা মানে তো বাঙা যে কি বাপলা পরে যত মানে বোন কো নয়া করে ইন্টারেস্ট বা কই দিয়া নয়া তো মিটাং ইমেজ খারাপ ও ইং লাগে তো ইমেজ খারাপ তো বাঙা বিকজ মেরে সাথ মেরে ফ্যামিলি মেম্বার্স হে মেরে সারে সাপোর্টার্স হে অর জো ভি হু না উনকে ওজে সে হু। আচ্ছা ওকে ম্যাম নোডে যখন আবিন ফার্স্ট টাইম অডিশন এম খাতির বিন হেলে না উন সময় আডিগান ডিফারেন্ট ডিফারেন্ট গার্লস কো হেলে না যেরম কি ম্যারিড গার্লস তো খুব গে কম কথা হয় কেনা আর আনম্যারিড গার্লস বহুত জ্যাদা থে তব আপকো কেসা লাগা থা जब मैं ऑडिशन का वो देखे एडवर्टाइजमेंट फेसबुक में, वहां पे मिस बाहर लिखा गया था, ठीक है। ऑडे तो मिस बाहर ऑल लेना, तो ऑडे में टंग नंबर था करना कॉल लगे जहाँ क्वेरीज में ना ऑडे कॉल पे, तो जेहेतु तो यहाँ इंटरेस्ट था है करना आदो এই কল কি এই উঞ্ছে ললিতা সামত রাখাব লায় আদো এই কল কি এই যে কি ম্যারিড গার্লস কো তো এলাও গিয়াছে কো বাং আদো উন উন ললিতা মেন কি আজে কি হ্যাঁ নিয়ে থাও তো আলে তো ম্যারেড তো মানে চান্স তোলে এম এমেনতে। তারপরে ওনা পরে তো উনকিন মেন পরে কনফার্মেশন নাম পরে তারপরে চালায় নেই নিয়েল কি এই এস কম্পারিজন টু ম্যারেড আনম্যারিড গার্লস ওয়ে দেয়া তো রাস্কা গেলিং বুঝো কি আ চলো ছাড়ো ইয়া তো অনকা ভিতরে তো চেহো অসুবিধা পায় তাহাই কেনা। সরি ফর দ্য থিং ম্যাম থোড়া সা কানেকশন প্রবলেম হো গই থি ইটস ওকে। তারপর আবিন উন সময় মানে হাউ ডিড ইউ রিপ্রেজেন্ট ইয়োর সেলফ তখন মে উস কনফিডেন্ট সময় কুছ কনফিডেন্ট ওয়াজ দেয়ার ওনলি বিকজ অফ মাই প্যারেন্টস সাপোর্ট ফ্যামিলি সাপোর্ট অ্যান্ড এট দ্যাট পয়েন্ট অফ টাইম প্রেজেন্টলি মাই হাজবেন্ড ওয়াজ অলসো দেয়ার সো মে মে ইতনা জানতি থি চাহে কুছ ভি হো যায় মুঝে খুদ কো রিপ্রেজেন্ট করনা হ্যায় কনফিডেন্ট লেভেল মে হি দেনা হ্যায় চাহে কুছ ভি হো যায় সিলেক্ট হো ইয়া না হো লেকিন জো মেরা ড্রিম থা উসকো মে করকে হি রহুঙ্গি সিলেক্ট হো ইয়া না হো মে ইয়ে সোচ কে নেই গই থি কি হ্যাঁ মে উইনার বনুঙ্গি ইয়া কুছ বনুঙ্গি লে মে আপনা খুদ কা জো ইয়াহ পে মেরা ফ্যামিলি কা সাপোর্ট থা উনকা ভি ইন্টারেস্ট থা উনকা ভি ইয়ে থা তো মে উনকা জো মেরে উপর বিশ্বাস থা না ও তোড়না নেই চাহতি থি বাস মুঝে ইতনা মেরে অন্দর থা কি মুঝে খুদ কো রিপ্রেজেন্ট করনা হ্যায় আপনে হিসাব সে মুঝে বেস্ট দেনা হ্যায় বাস ইতনা। আচ্ছা আর ম্যাম আপ আপকা এই যে স্টেজ পারফরমেন্স থে তব আপনি কে পারফর্ম কিয়া থা एक्चुअली एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम मेरा पूरा बुखार हो गया था, पूरा सर्दी हो गया था, तो मैं सोच रही थी गाना गाऊंगी बोल के, तो वही सर्दी जुकाम के वजह से गाना तो नहीं गा पाई, तो वहीं पे मैं परफॉर्म की थी। तो जो गाना जिस गाने में परफॉर्म की थी ना वो वाला गाना मेरे ससुर जी और सासू माँ ने ही सिलेक्ट करके दिया हुआ था। ग्रेट मैम और फिर क्योंकि उन्होंने तो उस बहुत पॉइंट ऑफ कुछ टाइम में कहा मुझे था पता नहीं था, मुझे पता नहीं था कौन सा गाना करने से बेस्ट होगा, उससे भी गाने का भी आइडिया नहीं था, सिलेक्शन आइडिया नहीं था, तो वही बाबा और आयो ने ही मेरे को सिलेक्ट करके दिया हुआ था। আবিনা কথা আজম কাতে নৌকা মনে কানা যে আবিন কোন জাস্তি দো আমরিন আবিন রিন আয় বাপাকে জাস্তি কি রস কালে না একচুয়ালি ইং ইং খন বিস্তি উনকিন গেকিন রস্ক আ যাহা সন্তাল কমিউনিটি রে যাহা যদি কিছু প্রোগ্রাম হুয়ু আ ওডে যদি ভাগ ইয়া ফির পার্টিসিপেট ইদি কি ইং খন বিস্তি উনকিন গেকিন রস্ক আ ওনা নিয়েলতে ইং নিত হরি পুরা যাহারে পার্টিসিপেট গিয়েং আর বেশ গেলিং বুঝো আ পার্টিসিপেট লাগি তো। আচ্ছা আর যখন আবিন অডিশন রে ফার্স্ট অডিশন রে আবিন সিলেক্ট নেবিন
তখন আপনি না ফ্যামিলি আর রিয়াকশন চিলকাতে হয় না। ইট ওয়াজ লাইক ওয়াও, আরে ও বেসকে, বা ইট ওয়াজ লাইক ওয়াও আরে বেসকে, আর বেসকে তাহে কেন যেহেতু ফ্যামিলি সাপোর্ট মানাংরে তাহে কেন অবভিয়াসলি উনকিন তো আরে রাস্কা কে কিন বুঝো কে আ আর ইয়ে যেরকম কি বাকি সব লোক মতলব কি আরো এটা এটা হড় ওপর কথা হয় গেল উনকু ঠেনকো আপিন এটা হর রিয়াকশন সালা এটা এটা হর তো কো যাহ লেখা ইং তালা বাবা তালা আয়ো মে আই এম সিং অ্যাবাউট অন মাই ইন লস তালা আয়ো তালা বাবা দে ওয়ার অলসো টু হ্যাপি ও লোক দূর সে মুঝে ব্লেসিংস দে রে থে মতলব ও লোক ও লোগ ভি আয়ে থে वो लोग नहीं आए थे, वो गांव में रहते हैं, तो वो दूर से मेरे को ब्लेसिंग दे रहे थे कि अड़ी रस का गे लिंग बुझो अड़ी भगी गे बेचते गे कोरावेन अनका अनका ऐसा ही था। मतलब आपको पूरा फैमिली से ही आपको पूरा सपोर्ट मिला था। पूरा फैमिली मेंबर से, पूरा फैमिली मेंबर से मुझे सपोर्ट मिलता है। व्हाट कैन बी मोर लाइक हैप्पीनेस लाइक अदर देन दिस अ गर्ल गेटिंग अ फुल सपोर्ट फ्रॉम द होल फैमिली इज Yeah, I समथिंग just used to get ग्रेट। support from whole family, whole family, whole family. अगर कोई भी चीज मतलब एक प्रोग्राम के लिए मुझे कोई भी चीज जरूरत होता है, जैसे कि खुद को सजना संवरना, तो मेरे ननंद लोग हेल्प करते हैं, यहाँ पे छूट गया वहां पे छूट गया, दैट यूज टू सीम्स वेरी हैप्पी, आई रियली फील वेरी हैप्पी एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, बट आई डोंट यूज टू शो देम कि मैं दिखाती नहीं हूँ वहां पे, लेकिन अंदर ही अंदर थोड़ा बहुत अच्छा लगता है। अच्छा लगता है यही बात हाँ है। बहुत अच्छा लगता है। मेरे को तो आपका बात सुन के ही बहुत लाइक आई एम नहीं फीलिंग वेरी हैप्पी। मैं भी यही चाहती हूँ कि आपको भी ऐसे ससुराल लोग मिले, अच्छे हस्बैंड मिले, सबको ऐसे सपोर्टिव फैमिली मिले बस, और जिन जिन को थैंक यू फॉर मतलब योर एक ब्लेसिंग्स। इंटरेस्ट। थैंक यू फॉर योर ब्लेसिंग्स मैम। यू आर मोस्ट वेलकम, यू आर मोस्ट वेलकम, आप मेरे से भी बहुत अच्छे से रहो, खुश रहो, आई होप ये हुए। ओके ये होगा ही होगा, जरूर होगा। और फिर मैम ऐसा अगर ऐसा कभी हुआ है कि अदर देन योर फैमिली ऐसे बाकी लोगों से ऐसा कुछ फेस करना पड़ा ऐसे कमेंट्स या रिएक्शंस अदर देन योर फैमिली आपके बताओ अदर या देन माई फिर फैमिली देर आर लॉट ऑफ पीपल, देर आर लॉट ऑफ पीपल अड्डी गान हो को मेना को आको आदो इन लाइक अवॉइड नेगलेक्ट, आई यूज टू नेगलेक्ट ऑल काइंड ऑफ मोरन्स, आई डोंट यूज टू रिएक्ट इन फ्रंट ऑफ देम फर्स्ट थिंग। और मैं बोली ना हर चीज का पॉजिटिव साइड होता है नेगेटिव साइड होता है, जबकि तुम्हारे पास अगर पॉजिटिव साइड है, जबकि तुम्हारे खुद के फैमिली सपोर्ट है, आई डोंट केयर अदर्स, मैं किसी को केयर नहीं करती हूँ। लोग का काम है बोलना, वो लोग बोलेंगे, जब सक्सेसफुल हो जाएंगे ना तब बोलेंगे अरे हाँ मैं तो जानती हूँ, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम दे विल से व्हेन यू गेट सक्सेसफुल, सो आई डोंट या दे विल केयर इफ फॉरगिव दे यूज टू से मी एनीथिंग, ओके लेट इट बी, दे आर सेइंग दे यूज टू से अकॉर्डिंग टू देयर ओन पॉइंट ऑफ व्यू, वो उनके हिसाब से जज कर रहे हैं क्योंकि उनको वो सही लगता है, तो मेरे हिसाब से तो जो सही लगता है, और वैसे भी जो भी मैं कर रही हूँ मैं खुद के जिद या फिर हाँ मेरा इंटरेस्ट है, लेकिन मैं परमिशन लेके कर रही हूँ, मैं खुद मैं घर से परमिशन लेती हूँ, सबका परमिशन लेती हूँ, और जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होता है एक बहू के हिसाब से बेटी के हिसाब से वो सारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज करती हूँ, फिर जाके मैं खुद का जो इंटरेस्ट या फिर पैशन होता है उस चीज को मैं सामने रखती हूँ, फैमिली का सपोर्ट देती हूँ, फैमिली परमिशन देते तब जाके मैं जाती हूँ, ये जिद या फिर ये सब मेरे से नहीं होता है, जब अगर सपोर्ट नहीं करते तो शायद मैं नहीं जाऊंगी, तो आई यूज टू कंप्लीट ऑल द रिस्पॉन्सिबिलिटीज, मेरा जो एक बहू के हिसाब से जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होता है, और बेटी के हिसाब से जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होता है, एक पत्नी के हिसाब से जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होता है, वो सारा का सारा मैं कंप्लीट करती हूँ, जो भी करना है करती हूँ, फिर जाके मेरे बारे में सोचती हूँ। अच्छा मैम यहाँ पे मिस्टर देविता मुर्मू मार्डी आपको गुड इवनिंग विश कर रहे हैं और आपको कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं कि मैम यू आर लुकिंग गॉर्जियस। सो स्वीट ऑफ यू देविका, गुड इवनिंग टू यू टू, थैंक यू फॉर योर स्वीट कॉम्प्लीमेंट, फिर
फिलहाल मैं तो आपको नहीं देख पा रही हूँ देविका, तो आप भी बहुत अच्छी होंगी, जब देखूंगी तो पक्का आपको कॉम्प्लीमेंट दे दूंगी। थैंक यू बस देविता। और फिर मैम ये जो आपके फाइनल राउंड कहाँ पे हुए थे? एक्सक्यूज मी, आप हम आपके फाइनल राउंड कहाँ पे हुए थे? अच्छा हमारा फाइनल राउंड कोलकाता में था। कोलकाता पे। तो आप जब पूरा ऑडिशन से सिलेक्ट होके फाइनल राउंड पे गए, तो तब आपने आपके फैमिली को कैसे कन्विंस किया कि मुझे वहां पे जाना है अपने फाइनल के लिए? मेरा जब सिलेक्शन हो गया ऑडिशन में, हम लोग जब रास्ते में लौट रहे थे ना, तो मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कौन सा गाड़ी जा रहे कोलकाता, तो कन्विंस करने के लिए मौका ही नहीं। हम लोग मतलब आपसे ज्यादा घर पहुंचने से पहले हम लोग का गाड़ी बुकिंग चल रहा था, तो आपके फैमिली वाले ज्यादा एक्साइटेड थे। ज्यादा एक्साइटेड है, तो मुझे कुछ बोलना ही नहीं पड़ा। जब उनको पता चला कि मेरा सिलेक्शन हो गया है, तो फिर चलो बुक करते हैं गाड़ी वाड़ी, जाना है। और हमको एक दिन मिला था, फ्राइडे को हुआ, सैटरडे एक दिन मिला था, संडे को हम लोग का ग्रैंड फिनाले था। अच्छा ऐसा बात है। हाँ, और वैसे मतलब एक तो मतलब क्या एक्सपेक्टेशन यही होता है कि ऑडिशन में पहले सिलेक्ट होने, तो उसके बाद देखेंगे क्या हो रहा है क्या नहीं। जब ऑडिशन में सिलेक्शन हो गया ना, अरे यार क्या पहनना है क्या नहीं, कुछ तो सामान अरेंज नहीं हुआ है, वो सब चीज माइंड में चल रहा था। बट समहाउ वो सब मैनेज हो गया, और सैटरडे रात को हम लोग बस में चढ़े। फिर और बाकी जितने भी कंटेस्टेंट थे, हम लोग साथ में एक बस में ही गए थे। और दूसरे दिन हम लोग को 10 या 11 बजे के आसपास रिपोर्टिंग टाइम दिया गया था, वहीं पे पहुंचना था। फिर फ्रेश होके हम लोग निकल गए थे, और शाम को, उसी दिन शाम को हम लोग का ग्रैंड फिनाले था। अच्छा मतलब तो आपको मतलब बहुत ही टफ था मतलब तो। हाँ, उसी दिन मतलब सैटरडे हम लोग ट्रैवल किए रात को, सुबह पहुंचे। फिर उसके बाद 10 11 बजे तक रिपोर्टिंग टाइम था, हम लोग पहुंच गए। और ग्रूमिंग हुआ था, ग्रूमिंग दिन भर हुआ, रात को फिर हम लोग रिप्रेजेंट किए खुद को ग्रैंड फिनाले के टाइम। ओके तो मैम जब आप मतलब कोलकाता गए थे आपके फाइनल राउंड के लिए, तब बहुत सारे लड़कियां आई थी, दे वर लाइक फ्रॉम हाँ डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स एंड डिफरेंट आते, स्टेट्स। हाँ बाय सीइंग देम हाउ डिड यू फील दैट टाइम? ऑब्वियसली नर्वसनेस पूरा था, और एवरीबडी वे ट्राइंग बेस्ट, एंड सब लोग बहुत सुंदर दिख रहे थे, बहुत प्रीटी लग रहे थे। और ऊपर से मतलब हम लोग इतना बिजी थे ना, कि मैं जैसे बोली कि हम लोग संडे, हाँ संडे सुबह पहुंचे, और ले सेटरे ना ठीक 10 11 बजे ले सेटरे ना, तापरे ग्रूमिंग लगी को हो ला को, और मैंने उन इंटरेक्शन लगे टाइम बोलिंग नाम ला आज की ओका खोन, मैंने ओका ये खोन भी नहीं या करना चाहिए, उनका गलमराव लगी तो टाइम बोलिंग नाम ला आ। तो नॉर्मल होना ग्रूमिंग टाइम रे जहाँ ती ना गलमराव इनका गे बस बिस्ती इंटरेक्शन पाए हुई या करना इंगा मेन हिसाब से, तो उन्ना बिस्ती इंटरेक्शन पाए हुई लेना ग्रूमिंग खोन सीधा, मैंने जहाँ रे ले ताहे करना ओंडे चलाव करते, ड्रेस वेस चेंज करते, सीधा ग्रैंड फिनाले। तो अच्छा मिटंग जा फीलिंग्स जो शेयर दाड़े आ नर्वसनेस ताहे करना, और जो तो लड़ी चेहरा के को नलो कान ता ताहे को, और जो तो लड़ी स्मार्ट के को ताहे करना, एडी बेस्ट गिलिंग तो बुझो मैम क्या। अच्छा तो मैम अब अभी ना जो कौन फाइनल डे हुई का था फाइनल इवेंट रहे, तो उसमें स्टार्टिंग कौन चल का था है कि नहीं इवेंट अभी ना कटी व्यूअर्स को ले आ कभी? बाई ना जम दा कना आर कटे जोर से मेन भी अच्छा इन ले इन जे ओका जे फाइनल डे था है का ना फाइनल इवेंट हाँ उन हिलो स्टार्टिंग कौन फ्रॉम मॉर्निंग चित चित को हुई लेना इवेंट रे पूरा। ओका ही लो मने प्रोग्राम ताहे करना, ओना ही लो कोलकाता कुलेर को ये एक्चुअली ये ताहे करना ऑडिशन ताहे करना, तो उनको और उनको उन उनको मैंने कोलकाता रेनी कुड़ी गिद्रा में ग्रूमिंग लगे टाइम हो वक्को न्याम ला खाली आले भुवनेश्वर और दुमका रेनी कुड़ी गे मैंने मैंने ग्रूमिंग रे ले ताहे कना, और उको को कते नेले थाय ओको तिना चेहरा कोराया, ओको तिना चेहरा बाय कोराया, ओना उको कुते ले नेले थाय ओना मा ताहे कना।
ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱩᱢ ᱨᱮ ᱜᱨᱩᱢᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱞᱟᱧᱪ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜ ᱟᱞᱮ, ᱯᱷᱤᱨ ᱞᱟᱧᱪ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱨᱩᱢᱤᱝ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱹᱭᱩᱵ 4-5 ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱡᱮ ᱠᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱯᱮ, 6 ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱚᱱᱟ ᱜᱨᱩᱢᱤᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱵᱟᱥ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ, ᱟᱨ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮᱜᱮ আচ্ছা ম্যাম, নডে মিস্টার বীরেন্দ্র মুর্মু মানে উনি হ্যাঁ, আবিন কুলি বিনায় আবিন কুলি বিনায় হোয়াট ইউ থিঙ্ক অ্যাবাউট পার্টিসিপেশন অফ বাহা ম্যাগাজিন কন্টেস্ট্যান্ট ইন ন্যাশনাল অ্যান্ড ইন্টারন্যাশনাল প্ল্যাটফর্ম, ন্যাশনাল অর ইন্টারন্যাশনাল প্ল্যাটফর্ম, হোয়াট ডু ইউ থিঙ্ক অ্যাবাউট পার্টিসিপেশন অফ বাহা ম্যাগাজিন কন্টেস্ট্যান্ট ইন ন্যাশনাল অর ইন্টারন্যাশনাল প্ল্যাটফর্ম? it will be pride of our Santal community if a participant used to go in national and international level, first thing. And I would like to say that it is the first platform like Baha Magazine which Doman has organized for all the tribal girls. They are getting an opportunity to show their talent, and this will be their path, this will be like their resource to go for national and international level. And I really feel very happy that if a tribal girl will perform in national and international level, no one can beat to the tribal girls because we are very unique. Thank you, ma'am, for this wonderful answer. I really liked your answer. And Mr. Birendra Murmu, I hope this was a very beautiful answer to your question. And I just need that in our Santal community, everybody should support who wants to be in fashion line. Because your supports will give us courage to face all the situation in fashion line, to face all the contestants who used to participate in national and international level. Because you all know that our Santal community is a very unique community. No one can beat to our tribal girls. Only we just need your support. Just keep supporting and spread love. Thank you, ma'am, for this answer. Ma'am, Most welcome. here we have Anjali Murmu, Miss Anjali Murmu, jinka question hai ki question answer round mein kis tarah ki questions aate hai, aapko kaun si questions pucha gaya tha? मेरे को फर्स्ट पहले यही क्वेश्चन पूछा गया था क्योंकि मैं मैरिड हूँ कि डू योर फैमिली सपोर्ट यू इन दिस लाइन. दिस वाज माय फर्स्ट क्वेश्चन. ओके, दैट वाज इन ऑडिशन राउंड. ऑडिशन में मुझे पूछा गया था तो उस रिलेटेड में जैसे कि मेरे फैमिली के बारे में और कौन कौन सपोर्ट करते, बस इतना ही पूछा गया था. और ग्रैंड फिनाले में मुझे पूछा गया था कि तुम हमारे सोसाइटी में क्या न्यूज़ देना चाहते हो, क्या मैसेजेस देना चाहते हो हमारे ट्राइबल गर्ल्स को जो लोग फैशन शो में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं. दिस वॉज द टू क्वेश्चन विच वॉज आस्क्ड टू मी एट द टाइम ऑफ ऑडिशन एंड ग्रैंड फिनाले. Okay, what was your answer that time, ma'am? My answer was that yeah, my family was supporting me a lot. Even my husband was there, my sister-in-law was also there at that point of time, and everybody was like wow, matlab in this generation family used to support in this line. That was really was a surprising factor for everyone. Okay, at that point of time. और ऑडिशन में जो क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा गया था तो ऑब्वियसली मेरे दिमाग में भी यही था कि जो पेरेंट्स लोग लड़कियों को नहीं छोड़ते हैं फैशन शो में, जबकि लड़कियों का मन होता है, उनको को चाह करना को फैशन शो रे पार्टिसिपेट इदी लगी, बाकी पेरेंट्स कहते थे बाको इदी दा करना. तो इंगा मिटंग मेन रेना मेना जदि मिटंग गिदरा भीतर नो टैलेंट मेना ओना टैलेंट देखाव लगी आड़क पे, और मिटंग प्लेटफॉर्म ऑर्गेनाइज इन इन मेन इन जे की आई वुड लाइक टू ऑर्गेनाइज अ प्लेटफॉर्म फॉर सच अ ट्राइबल गर्ल दैट दे विल बी गेटिंग अ चांस टू शो देयर हिडन टैलेंट. सो नहीं, मैं बोली थी और ज्यादा कुछ नहीं बोली थी क्योंकि एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आई वॉज टोटली नर्वस एंड बहुत कुछ बोलने के लिए मन था लेकिन कुछ भी नहीं निकल रहा था उस वक्त मेरे मुंह से. थैंक यू मैम फॉर दिस आंसर. मिस अंजलि मुर्मू, आई होप आप जान लिए होंगे कि मैम को कौन से क्वेश्चंस पूछे गए थे और फिर उनके आंसर्स कैसे थे और वो कैसे फेस की क्वेश्चंस को.
थैंक यू. मैं भी इन दिस पॉइंट ऑफ टाइम प्रेजेंटली आई एम स्माइलिंग एंड आई एम टोटली कूल, बट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम आई वाज जस्ट शिवरिंग एंड माय एवरीथिंग वाज लाइक ब्लैंक एट द टाइम ऑफ ऑडिशन एंड ग्रैंड फिनाले। मैम यहाँ पे अबोनोडे मिस्टर शिवा शंकर मुर्मू उन्हीं कुली बिनाय जे सांताल प्रोग्राम करना से इंग्लिश. ऑब्वियसली नो तो बाहा मैगजीन हुई ना होल ओवर इंडिया रेको नेलिया, होल ओवर वर्ल्ड रेको नेलिया। नो तो संताल प्रोग्राम काना बुझो कनिंग बाहा मैगजीन तो बाकी नोडे जो तो होल को नेल दाए को नो तो बाहर स्टेट तो भी सेटर मा को ताकि होल को बुझो दाए मा को ओनागे जो तो लैंग्वेज तेले गालमराव कना। अच्छा तो मिस्टर शिवा शंकर मुर्मू थैंक यू फॉर दिस क्वेश्चन एंड आई होप यू हैव गॉट योर आंसर. मैम मिस्टर सालगे हेम्ब्रोम अबिन कुली बिनाय जे व्हाट आर द क्राइटेरिया फॉर रुसिका बहा मैगजीन. आई थिंक देर इज नो क्राइटेरिया फॉर रुशिका बाहा मैगजीन। इफ यू आर हैविंग कॉन्फिडेंट इन योर सेल्फ, यू जस्ट ट्राई टू रिप्रेजेंट योर सेल्फ विद द वे यू आर। आई डोंट थिंक सो देर वॉज एनी क्राइटेरिया, बिकॉज मैं जब पार्टिसिपेट की थी तब मेरे पास ऐसे कुछ क्राइटेरिया हम लोग को मैंशन किया नहीं गया था। एंड आई डोंट थिंक सो देर इज एनी काइंड ऑफ क्राइटेरिया, राइट? या आई डोंट इवन थिंक सो ना मैम. या आई डोंट थिंक सो देर इज एनी काइंड ऑफ क्राइटेरिया। या यू जस्ट एग्जैक्टली मैम. हैव कॉन्फिडेंट, यू जस्ट हैव कॉन्फिडेंट ऑन योर सेल्फ। आई वुड लाइक टू सजेस्ट यू जस्ट हैव कॉन्फिडेंट ऑन योर सेल्फ। अबिना भितर कॉन्फिडेंट लेवल बढ़ाओ बिन अबिन जहाँ तिना बिन बढ़ा इना के रिप्रेजेंट बिन बस आर चेहरा दौड़ कर बांगा। थैंक यू मैम एंड थैंक यू मिसेस सालगे हेम्ब्रोम फॉर दिस क्वेश्चन. आपको आपका आंसर मिल गए होंगे और फिर आपको मिस्टर शिवा शंकर मुर्मू जो आप आंसर दिए थे इससे पहले कि वो जब पूछे थे आपको कि इंग्लिश हाँ और वो जो प्रोग्राम है उनके संता, लिए आपको थैंक यू मैम बता रहे हैं यू आर मोस्ट वेलकम। शिवा शंकर. हिज नेम इज मिस्टर शिवा शंकर. और फिर मिस्टर नूनाराम हेम्ब्रोम अबिन लिया बिन कनाय जे अडी नपाय अडी अडी सरहाव नोआ प्रोग्राम लगी. अभी नौका सपोर्ट एम कते ताहन पे आले तो जो तो आप सपोर्ट गेले चाहो कना नौका ब्लेसिंग्स एम पे आले तो अड़ी रसकले पूछवा। फिर मैम जखन आपिया फाइनल इवेंट हुयो काता है उन समय ओकोई को हेलेना. आयो बाबा तिकिन बकिन चलाओ दाड़े जेकु जेहेतु माने इंगा सिस्टर इन लॉ माने उनकी ना कॉलेज वॉलेज को ताहे कना आर नो तो टाटका टाइप हुई ना तो कटी ओना खातिर बकिन हेट लेना। तो इन साउते इन हस्बैंड आर हन्यार बाबा अकिन वाइफ आर गिद्रा माने उनकी गिद्रा कुड़ी गिद्रा साउते किन हेट लेना। आप जो प्रोग्राम हुई लेन तो ओना पूरा प्रोग्राम रे जहाँ आपे खातिर जरकम की आपे प्रोग्राम एज अ चीफ गेस्ट या फिर जहाँ नो का भी रिमेम्बर का को भी जहाँ को हेल्प देना. पिंकी मांडी, चंद्रकला मैम और आहला टुडू उनके हस्बैंड और एक बंगाली हीरोइन थे जो कि मुझे उनका नाम याद नहीं है, उनका नाम याद नहीं है। और सुमंगल नाग तो जो कि हमारे ग्रूमर थे और शायद कोई नहीं, बस मैं इतना ही जानती हूँ। मैम आप सुमंगल सर के बारे में कुछ बताइए. सुमंगल सार के साथ जितना देर तक हम लोग काम किए जैसे कि मोस्ट प्रोबेबली पूरा दिन हम लोग उनके साथ काम किए। ही इज वेरी गुड पर्सन, ही इज वेरी हार्ड वर्किंग पर्सन। आई रियली लव्ड हिम एंड द वे ही यूज टू टीच अस, द वे ही यूज टू ग्रूम अस, इट वॉज लाइक वाओ। मतलब उनका जो जरिया है बोलने का थोड़ा अलग है तो बहुत अच्छा लगा। एंड द वे यूज टू कमांड, मेरा तो दिमाग ही खराब हो जाता था। मतलब इतना नर्वस हो जाती थी कि रेडी, तो जब रेडी बोलते थे तो मेरा मेरा मतलब कुछ याद नहीं आता था कि हम लोग क्या करेंगे, क्या बोला गया था।
तो फिर भी चाहे कुछ भी हो जाए करना ही है, जैसे कि इतना सर एफर्ट लगा रहे तो उनका आउटपुट तो निकालना ही होगा। सो एट द एंड ऑफ द डे वी डिड आवर बेस्ट एंड समहाउ वी हैव मैनेज्ड इट। आई होप सो दैट वी हैव नेवर लेट डाउन टू सुमंगल नाग। सो होप सो ही इज हैप्पी विथ आवर कैटवर्क। परफॉर्मेंस। ओके मैम, थैंक यू फॉर योर दिस आंसर। एंड मोस्ट वेलकम। अभिन अडिगल कॉम्प्लीमेंट को अपिन करना जरूर कि मिस्टर साबित्री मिस साबित्री है ब्रो। अभिन कॉम्प्लीमेंट अपिन करना है जे अडी नापाई प्रोग्राम हुई करना और वो बांग्लादेश से है। अड़ी चेहरा के लिंग बुझे अजय के बांग्लादेश खन उन चेहरा मैसेज बिन भेजा है उन्हों का सपोर्ट रेगे ताहन पे आर हो नोआ बाहा मैगजीन अड़ी अड़ी मतलब बहुत दूर तक जाए। थैंक यू मैम एंड थैंक यू सबित्रा हेमरो मैम एंड थैंक यू। और फिर मैम यहाँ पे मिस्टर बीरेंद्र मुर्मू आपको पूछ रहे हैं कि व्हाट आर द चेंजेस यू फील इन यू आफ्टर पार्टिसिपेटिंग इन बहा मैगजीन इवेंट लाइक योर पर्सनालिटी और समथिंग। शैल आई रिपीट? चेंजेस इज दैट बिफोर बाहा मैगजीन आई वाज अननोन टू एवरीवन, अननोन टू मैक्सिमम पीपल, बट आफ्टर बाहा मैगजीन पीपल यूज टू गेट टू नो दैट हु आई एम एंड आई यूज टू गेट लॉट ऑफ ऑफर्स एंड बहुत अच्छा लगा। अलिंग अड़ी बेसिकली लिंग बुझो कि अजय की बाहा मैगजीन खन ऑर्डर परे हॉल तो चिन्ह की दिंगा को ऑफर को मा दिंगा को तो चेंजेस मा अड़ी गान हुई करना। अड़ी गान मतलब अड़ी गान और बेस्ट गेलिंग बुझो किया। अच्छा मैम, थैंक यू मैम एंड थैंक यू बीरेंद्र मुर्मू मिस्टर बीरेंद्र मुर्मू फॉर योर दिस क्वेश्चन। आई होप यू हैव गॉट योर आंसर। मैम यहाँ पे मिस अंजलि मुर्मू आपको पूछ रही है कि क्या संथाली लैंग्वेज ऑडिशन में ज़रूरी है? अगर कोई संथाल ट्राइब से होकर भी उसे संथाली लैंग्वेज नहीं आती है तो इस ऑडिशन वो क्या करेगी? अदर लैंग्वेजेस भी हम यूज कर सकते हैं? ऐसा क्वेश्चन है। ऑब्वियसली वी कैन यूज योर अदर लैंग्वेज। मैं बोलूंगी कि आप संताल लैंग्वेज अगर नहीं जानते हो तो आप अदर लैंग्वेज में भी बोल सकते हो। ये इतना ज्यादा बड़ा इशू नहीं है, नो इशू फॉर दिस, बट समहाउ यू ट्राई टू गेट टू नो दैट व्हाट इज संताल लैंग्वेज। थोड़ा थोड़ा तो सीख भी सकते हो, थोड़ा थोड़ा बोल भी सकते हो, जैसे कि हाँ वांगा ऐसे टाइप, और अच्छा लगेगा कि आप अगर संताल में बोलोगे। ऐसे मैंडेटरी नहीं है कि आप संताल लैंग्वेज आपको पता होना चाहिए। थैंक यू मैम फॉर दिस क्वेश्चन एंड थैंक यू मिस अंजलि मुर्मू। आपको शायद आपके आंसर्स मिल गए होंगे। और मैम आपकी फाइनल इवेंट पे आपके ग्रूमिंग्स कैसे थे? बहुत अच्छा था, ग्रूमिंग्स बहुत अच्छा था। हम लोग चल रहे थे पूरा दिन, हम लोग को पूरा पॉइंटेड हील्स पहनने के लिए बोले थे। पूरा दिन हम लोग को पॉइंटेड हील्स पहनने के लिए बोला गया था, जो कि हम लोग का पूरा हालत खराब हो गया था। तो फाइनली अच्छा था ग्रूमिंग। अच्छा मैम, थैंक यू। मतलब मोस्ट वेलकम। ओवरऑल ग्रूमिंग बहुत ही अच्छा था तो फिर। ओवरऑल ग्रूमिंग बहुत अच्छा था, लेकिन पैर में थोड़ा बहुत दर्द था, जैसे कि हम लोग को पूरा दिन हम लोग को पॉइंटेड हील पहन के रहना पड़ा। अच्छा मैम, तो फिर आपको पूरा ये होल इवेंट से और लोगों से, स्पेशली लोगों से, आप क्या लर्न किए पूरा होल इवेंट से और लोगों से, आप क्या लर्न किए? सीखने को तो बहुत कुछ मिला, जैसे कि ग्रूमिंग के टाइम और ऊपर से मतलब जो जो चीज मुझे पता नहीं था वो चीज मुझे पता चला, और बहुत कुछ चीज था। जैसे कि ग्रूमिंग के टाइम मुझे बहुत कुछ चीज सीखने को मिला, हाउ टू पोस्चर, हाउ टू स्टैंड, हाउ टू बिहेव योर सेल्फ, हाउ टू एक्सप्लेन योर सेल्फ, हाउ द वे यू हैव टू स्टार्ट इन फ्रंट ऑफ होल ऑडियंस, तो वही सब। हाउ टू मतलब खुद को कैसे मतलब ये करना चाहोगे, मतलब रिप्रेजेंट करना चाहोगे, तो वो सब कुछ सीखने को मिला। अच्छा मैम, थैंक यू मैम फॉर योर आंसर।
और फिर आपका ऐसे कुछ हुआ था कि आपको किसी के साथ दोस्ती हुई थी या फिर कुछ अच्छा फ्रेंडशिप हो गई थी किसी के साथ? फ्रेंडशिप तो मतलब मैं भुवनेश्वर से ही थी, और ऑडिशन के टाइम में तो हमारा 6 जन मेंबर थे, जो कि मतलब 6 जन पार्टिसिपेंट सिलेक्ट हुए थे, तो उन लोग के साथ बहुत अच्छा दोस्ती था, अच्छे से हम लोग बात बात किए। और जैसे कि मैं पहले बोली थी कि बाकी जहाँ से भी दूसरे जगह से जो लड़के आए थे, हम लोग को मौका ही नहीं मिला बैठ के बात करें या फिर आपस में बैठ के कुछ ये करें, ऐसे फ्रेंडशिप इतना अच्छा नहीं हुआ। लेकिन हाँ, बाद में फेसबुक में फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते थे और उन वैसे ही वहां से बात बात होती है। अच्छा, फिर ये जो इवेंट के बाद आपको क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज मिले थे या फिर आपको मॉरल बूस्टर कैसे मिले थे? अपॉर्चुनिटी तो बहुत मिला था, जैसे कि एल्बम के लिए बहुत जगह पे बोला गया था, तो एल्बम में एक ही की हूँ, वो भी मतलब मैं खुद से ही की हूँ, जैसे कि जीवंदन मांडे उनका ये, मैं तो हस्बैंड के साथ जबकि उनके बर्थडे था, तो उसी बेसिस में रख के मैंने एक एल्बम किया हुआ था। लेकिन ऑफर जो आते थे मैं एल्बम सारा मना कर दी, क्योंकि देर वॉज सम पर्सनल इशू, सो फॉर देट आई वॉज नॉट एग्री विथ डेम। एंड मैं एक फाइनल एक फिल्म की हूँ, संताली फिल्म, वो फिल्म का नाम है चिकन सौदरा उकू का था, तो वहाँ पे मतलब 2019 में वो फिल्म की फ्रॉम द मंथ ऑफ मार्च, और बहुत अच्छा था फिल्म के टाइम, बहुत आर्टिस्ट लोग आए थे, जैसे कि बहुत सीनियर आर्टिस्ट लोग थे, उन लोगों के बीच में काम करना, वो लोग जैसे गाइड करते थे। और वहां पे बिरबाहा हंसदा भी थे, जैसे कि एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम शी वाज द सीनियर मोस्ट आर्टिस्ट, एंड द वे शी यूज टू बिहेव विथ मी, द वे शी यूज टू गाइडेड मी, आई रियली फील वेरी हैप्पी। एंड नाउ प्रेजेंटली अभी तक हम लोग के बीच में इतना स्ट्रांग बॉन्डिंग है, इतना स्ट्रांग बॉन्डिंग है, तो कि वो मेरे को अपने बच्चे की तरह देखते हैं। तो बहुत अच्छा लगा कि वो फिल्म करके बहुत लोगों के साथ मतलब एक कनेक्शन हो गया, बहुत लोगों के साथ बहुत अच्छे से मतलब बॉन्डिंग हो गया, और फिलहाल उस फिल्म में ही मुझे भी बहुत पहचानने लगे, और फिलहाल फाइनली उस फिल्म के लिए मुझे बेस्ट डेब्यूट एक्ट्रेस अवार्ड भी मिल गया। वाह मैम, वो तो बहुत अच्छे हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस मैम। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। और फिर मैम, ये इवेंट के बाद आपको होल रिएक्शन और कमेंट्स कैसे मिले थे लोगों से? देर वॉज ए पॉजिटिव कमेंट्स, जैसे कि मैं पहले बोली कि नेगेटिव कमेंट्स को मैं इग्नोर करती हूँ, आई डोंट केयर, जैसे कि मैं पहले बोली थी, पॉजिटिव कमेंट्स बहुत आते थे, मेरे फैमिली लोग का सपोर्ट था, मोर देन दैट आई नेवर गाइडेड एनीवन्स नेगेटिव कमेंट, उन लोग के सामने मेरा कुछ भी नहीं जाता था कि अगर मेरे को कोई नेगेटिव कमेंट्स देता था। पॉजिटिव कमेंट्स जो भी होते थे, जैसे कि बहुत सारे हैं, जैसे कि फेसबुक के जरिए मेरे को पहचानने लगे नागेश्वरी दीदी, नागेश्वरी सोरेन मुर्मू, फिर संगीता मांडी, गिरथा सोरेन, बहुत सारे जो भी है फेसबुक के थ्रू से कनेक्शन हो गया, अच्छा लगा। अच्छा मैम, और फिर मैम, आपका ये जो मतलब ऐसा कभी ऐसा हुआ है कि आप कोई बैड फेस से जा रहे हो, मतलब ये इवेंट के वजह से आपको कुछ ऐसा बैड चीज कभी फेस करना पड़ा मैम? नहीं, मेरे लाइफ में ऐसे बैड चीज कभी फेस करनी नहीं पड़ी है, इट वाज एवरीथिंग गोइंग वेरी स्मूथली टिल नाउ, द थिंग्स आर गोइंग वेरी स्मूथली, बहुत अच्छे से चला, जो तो जिन्हें सड़ी ना पाए थे के चला करना, और बेस गए के चला करना। और फिर मैम, ऐसा कोई थे आपके घर से जो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे थे अभी बाको सपोर्ट बिन और पूरा इवेंट खतीर जो उनका दोनों तो फैशन में? उनका तो नितोहरी तो भाई या कहना, जो तो होल को सपोर्ट आका दिया को, जो तो होल को सपोर्ट आका दिया को, उनका ओड़ा होल खून तो कोई उनका बांगा, ओड़ा होल तो जो तो को सपोर्ट आका दिया को। अच्छा मैम, ओके, साले मार्डी ना पाएंगे। और फिर मैम, जो आपको मतलब कि कैसे अप्रिशिएशंस मिले थे, ऐसा मतलब ऐसा कभी हुआ था कि कोई मैरिड वुमेन आपको आके आपका काम को अप्रिशिएट कर रहे थे या फिर आपके लिए वो हाँ, हैप्पी मैरिड थे? वुमेन बहुत हैप्पी थे, जैसे कि मैं बोली नागेश्वरी सोरेन मुर्मू, फिर ऊपर से संगीता मांडे, गिरथा सोरेन, दे यूज टू अप्रिशिएट मी अ लॉट, एंड बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट देते हैं, बहुत अच्छा लगता है सुन के कि चलो सपोर्ट करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, इफ समवन यूज टू अप्रिशिएट यू ना,
At that point of time, how you feel, you cannot imagine. हाँ हाँ बहुत अल्टीमेटली अच्छा पूछो, लगता है, बहुत थोड़ा अच्छा तो लगता है, रोड से तो बिकॉज बेस्ट फील होता वही है। उस टाइम में, हाँ उस टाइम में ये लगता है कि चलो हमारे लोग भी समझ रहे हैं। मैम, और फिर सुधा है, आपका एक फूड ब्लॉगिंग चैनल है, हाँ आपको मैं फूड इंटरेस्टेड हो? ब्लॉगिंग चैनल, मैं वही लॉकडाउन के जरिए मैं ही स्टार्ट की हूँ। लॉकडाउन में इतना बोर हो रही थी तो फूड ब्लॉगिंग स्टार्ट की है, वो भी खुद बनाती हूँ और उसका फूड फोटोग्राफी भी करती हूँ। तो वहां पे क्या होता है कि फूड फोटोग्राफी करके पोस्ट वोस्ट करती हूँ, जो कि इंस्टा आईडी है मेरा, इंस्टा आईडी का नाम है मुर्मूज रॉयल किचन पोर्ट्रेट्स। वहाँ पे फूड विद फूड फोटोग्राफी का कंटेंट है मेरा, तो जो भी जितने भी ऑडियंस है प्लीज मुझे फॉलो कीजिए। मेरा खुद का एक यूट्यूब कुकिंग चैनल है जिसका नाम है मुर्मूज रॉयल किचन, और मेरा फेसबुक में भी फूड ब्लॉगिंग पेज है जिसका नाम है संताली फूड ब्लॉगर पेज। सो गाइज डू फॉलो इन दैट पेज। और रिसेंटली अभी इन द मंथ ऑफ जुलाई एक फोटोग्राफी कॉन्टेस्ट हुआ था जो कि भुवनेश्वर में, दैट वॉज ऑर्गेनाइज बाई बिग कफ कैफे, एंड ओडे तो फर्स्ट राउंड रे टॉप 25 को सिलेक्ट ले दिया को, तो ओडे टॉप 25 रिंग हिट लेने, और अडे रस्का गेलिंग बुझो क्या जे कि टॉप 25 रिंग हिट इन इन तक रस्का गेलिंग बुझो क्या। तापरे जा आकुआ जो स्टेज ताहे कना क्लियर लगी आकुआ, तो ओना फाइनली ओडे हुई दाड़े ना सेकेंड प्राइज न्याम की एक 30,000 कैश प्राइज साउते, तो अरे बेस गेलिंग पूछो क्या नो अबिन सलांग सेयरा ना हुई नो ना सर्टिफिकेट जो कि सेकंड प्राइज नाम की। फाइनली टाइम्स ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर रहे हो और डॉक लेना ना हुई अच्छा ना मैम, सर्टिफिकेट। थैंक कॉन्ग्रेचुलेशंस मैम। यू सो मच ना हुई ना सर्टिफिकेट और ना दो रस्करे न्याम ला अच्छा रस्करे अच्छा न्याम ला बेस्ट फीमेल डेब्यू अवार्ड्स ओके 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 मैम, मधुस्मिता। हाँ कॉन्ग्रेचुलेशंस। बेस्ट, थैंक यू सो मच। तो बाहा मैगजीन पढ़े अड़ी घन जीनिस चेंज ही दिया करना यहाँ, और बेस के लिंग बुझो या जे की नुका मिटंग जीनिस हुयो करना, और संताल हिसाब रे सिलेक्शन करते दाड़े खान अड़ी रसका के बुझो आ। तो और ना फूड फोटोग्राफी रे हो नवा लॉकडाउन नवा जो फोटोग्राफी कॉन्टेस्ट हुई लेना चे, समहाउ आई वुड लाइक टू गिव थैंक्स टू दिस कोरोना, दिस लॉकडाउन एंड दिस कोविड-19। आई हैव सेड ना देयर इज सम पॉजिटिव साइड एंड नेगेटिव साइड इन दिस पेंडेमिक। आई हैव गेन्ड लॉट ऑफ थिंग्स, लॉट ऑफ नेम फेम लाइक फोटोग्राफी, एंड फाइनली आई बिकम द सेकेंड विनर ऑफ फोटोग्राफी एंड इट मेक्स मी रियली वेरी हैप्पी एंड समहाउ आई यूज टू थैंक्स टू दिस पैंडेमिक। दिस पैंडेमिक हैज गिवन मी लॉट ऑफ नेम एंड फेम। अभी ना कथा आजम कहते नौका बुझे कना जी, अभी तो खूब गिविन एंजॉय का पैंडेमिक रे तो आई तो अडी एंजॉय करिंग, नहीं अडी एंजॉय करिंग पैंडेमिक रे तो माने जो कॉस्ट हो ये तो पलन उन तो वही बुझा का, बाकी हाँ अड़ी गन हॉल तो अड़ी कॉस्ट हो के को बुझा का, अड़ी गन जीवन हो चला का ना अड़ी खराब के लिए बुझे है, बाकी समहाउ आई हैव सेड ना देयर इज पॉजिटिव एंड नेगेटिव साइड। सो नेगेटिव साइड उइहर खान तो अड़ी खराब के बुझो का ना, और पॉजिटिव साइड रे हो जे की नोआ जे की जते माने लागे हुई दा कना वैक्सीन को ओडो को मा हर को बेसिदी मा को नुआ कोरोना के जो तो चबा मा को ओनागे इन चाह कने। मैम। लास्टली अबिन जहाँ टिप्स मो बिन ओकोई को जवाय कना को उनको जे आको ड्रीम्स था है कना जे आको फैशन लाइन रो को बोलो ना, किंतु ड्यू टू सम रीजंस दे कैन नॉट कम अप, सो उनके लिए आप कुछ बताइए, कुछ टिप्स दीजिए, मोटिवेट कीजिए उनको ताकि वो आगे आ सके हमारे ट्राइब में। इन मिटंग कथा गिंग में ना जे कि उनका तो बांगा जे मिटंग कुड़ी जो दी बापला है ना उनिया लाइफ एंड है ना ओना ओडे ड्रीम हो बाय नेल दाड़े आ जे आजा इंटरेस्ट हो बाय अगु दाड़े आ उनका तो बांगे। अबिन बहु कुड़ी हिसाब ते अबिन मिटंग
कुड़ी हिसाब रे जहाँ तीन कमी दरकार कमी बिन जहाँ तीन बहु हिसाब रे दरकार जहाँ तीन बहु कुड़ी हिसाब रे जवाया कर्तव्य बहुआ कर्तव्य जत जिनिसा कर्तव्य अबिन तो करा बिन अबिन ये ला बिन ऑटोमेटिक अबिना इंटरेस्ट रे ना मिटंग रेस्पेक्ट हिजु आ फैमिली तरफ खन और ऑटोमेटिकली उनकिन तो किन सपोर्ट गया किन तो दैट थिंग आई वुड लाइक टू से दैट ऑटोमेटिकली यू विल बी गेटिंग रेस्पेक्ट फ्रॉम योर फैमिली मेंबर्स दे विल बी सपोर्टिंग यू इन ईच एंड एवरी केसेस बट द थिंग इज दैट यू हैव टू टेक ऑल द रेस्पॉन्सिबिलिटीज अगर आप रेस्पॉन्सिबिलिटीज सही तरीके से करते हो ना तो ऑटोमेटिकली वही रेस्पॉन्सिबिलिटीज आपको एक रेस्पेक्ट देगा और आपका इंटरेस्ट आपका जो भी ड्रीम है सब फुलफिल होगा। मेरा तो यही बोलना है क्योंकि मेरे साथ यही हुआ है तो मैं आपका खुद मैं खुद का ही मतलब एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। थैंक यू मैम, और थैंक यू ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द मैरिड वुमेन्स आउट देयर जिनको शायद आपका ये आंसर से मतलब मोटिवेट हुए उन लोग, तो उनके तरफ से भी थैंक यू मैम। और फिर ये मेरे तरफ से आई डोंट नो ये कॉम्प्लीमेंट है या कुछ, लाइक आई एम लाइक यू हैव गॉट अ वेरी लकी फैमिली एंड आई थिंक यू आर वेरी लकी टू हैव अ फैमिली लाइक दैट। और फिर ऐसे थैंक यू सो मतलब मच। हमारे ट्राइब में बहुत डिफिकल्ट है ऐसा फैमिली मिलना, एंड माय रिगार्ड्स टू योर फैमिली एंड गुड विशेस एंड प्रेयर्स। गॉड ब्लेस टू यू टू। यू विल बी ऑल्सो गेटिंग ए वेरी सपोर्टिव फैमिली। माई ब्लेसिंग्स आर ऑलवेज विथ यू। थैंक यू मैम, थैंक यू। सो मोस्ट थैंक यू वेलकम। मैम, आई विल एंड द लाइफ हियर ओनली। सो ओके आई विश यू अ वेरी हैप्पी लाइफ एंड गो। आई विश यू अ गुड एंड लक विशिंग यू एंड हैप्पी दशहरा। विशिंग यू हैप्पी दशहरा। थैंक यू मैम एंड विशिंग यू हैप्पी दशहरा। थैंक यू मैम, सेम टू यू। सो या मैम, चलो आई एम अपना यहाँ पे लाइफ एंड कर रही हूँ। आप अच्छे रहिए, ओके फैमिली भी अच्छे रहे। थैंक यू मैम, सेम टू यू टू। ओके बाय। या मैम, बाय।